my gosh. Oh my gosh. Oh, I'm so happy for you. Hi, welcome to Canada. Oh my gosh. दोस्तों टुडे इज फरवरी 2nd. मेरे नाल जुड़ चुके हैं सरबजीत सिंह फ्रॉम फरीदाबाद, जिन्होंने बारे एक पहला वीडियो भी बनाई सी. इना दा एक साल दो साल हो गए ना सरबजीत, आपको वेटिंग करते हुए था. जी हाँ जी. तो इनको दो साल हो चुके थे और अभी वीजा इनको मिला पिछले दिसंबर में, और अभी ये लोग आए हैं और आई थिंक ही जस्ट केम टुडे. और आज पहला दिन, टुडे इज योर फर्स्ट डे इन वैंकूवर. जी, क्या बात है, कैसा आपको लग रहा है एकदम ठंडी ब्रीज आ रही है. जी जब आप यहाँ से पहली बार चढ़े जब कनाडा के लिए दिल्ली एयरपोर्ट से, तो कनाडा का वीजा कैसे चेक किया, कोई सवाल पूछा उन्होंने आपसे, या हीथ्रो पे आके कुछ आपकी दोबारा से इन्वेस्टिगेशन या कोई ऐसे कोई इंटरव्यू टाइप हुआ कुछ कि नहीं? जनरल क्वेश्चन से आई बिलीव जब बीएसए में फ्लाई कर रहा था, एट द चेक इन काउंटर दे जस्ट आस्क्ड मी ऑन व्हाट बेसिस आर यू ट्रैवलिंग फॉर. सो आई मेंशनड दैट इट्स अ टेंपरेरी वर्क वीजा एंड सिंस माय वाइफ इज ऑलरेडी वर्किंग स्टडीइंग देयर, सो दैट्स इट. एंड या देन वंस आई अप्रोच टू द काउंटर इमिग्रेशन दिल्ली, सो दे सेड कि आपने पहले कभी travel kiya, and they keep asking my father name again and again by, you know, puzzling me around for a while, and then they understood ki, I mean, maybe that's their way to verify whether he's a genuine the passport holder, and they asked me to whether just show me your turban inside because I'm wearing the other beanies. Okay. So that took a, like a, for a minute I was about to ask them why you keep asking my father name all the time, puzzling me around, then uske baad okay tha. At the Heathrow airport, no, nothing was searched because there was no immigration. It's just a transit though. So at the boarding gate only they asked me, so what are you going to do over there? I said, maybe I'm going to work for the same profile. They said, okay, all the best. And then I move ahead. Surprisingly, Vancouver, mein, because jab meri wife yahan aayi thi, she told me that it's going to take somewhere around 2 hours because the line will be really going to big. But kal main jab wahan gaya, I was the only guy there. So after immigration, after the verification of your passport and everything, they send you to a separate room where they have to print those, you know, the work permit. So mere paas ek hi aur insaan the jo wait kar rahe the, uska mera hi number tha. And jab unka, it took somewhere around half an hour. They keep on asking a lot of questions. So I was waiting, I was preparing myself ki, okay, so most probably I'm going to be answering a lot of questions similar manner. So, but the moment meri jab wo turn aane wali thi, another immigration officer, a lady, she asked me to come over. So she said, asked me, what's your name and why you're here? Yeah. And your visa is 2024. And yeah, I said, yes. So that's it. Aap ye dekhe ke har ek stage pe kitni ek cross checking, cross verification hai. Mere ko yaad hai, mere paas ek client tha जिनके पास कनाडा का वीजा था और वो हीथ्रो से ही आ रहा था, लेकिन कुछ वजह से उसकी फ्लाइट डिले हो गई और हीथ्रो वालों ने कहा कि आपकी फ्लाइट कल को है, अगले दिन है, इसलिए आपको हम होटल दे देते हैं, आप चले जाओ. लेकिन जब वो इमिग्रेशन पे उन्होंने भेजा तब पता लगा कि उसका तो कुछ और केस पंगा था, पुराना कोई पंगा था, तो वहीं पर उसको कैंसिल करके वहां पर दिल्ली भेज दिया. जो एक बोर्डिंग एरिया में जहां उन्होंने पूछा आपसे, जो हीथ्रो पे जो बोर्डिंग एरिया में पूछा कि आप क्या करोगे वहां पर, क्यों जा रहे हो, मोस्ट लाइकली वहां पर कनाडा के ऑफिसर्स खड़े होते हैं इन प्लेन क्लोथ्स. समटाइम्स दे डू ऑन द स्पॉट एट रैंडम चेकिंग, जो एक कनाडा के लिए जो बोर्डिंग करते हैं, तो वहां भी वो उनको, आई हैव सीन दिस माई सेल्फ, यू नो, व्हेन आई वाज यू नो बोर्डिंग द फ्लाइट फ्रॉम हीथ्रो और इवन फ्रॉम ज्यूरिख और समथिंग. सो कुछ इंटरव्यू करके कुछ लोगों को वहीं से वहीं कैंसिल करके वापस भेज दिया. In fact, I made a video about a case 2 years ago. कुछ लोगों को कनाडा का वीजा मिला था, उनका पर्पस कुछ और था, लेकिन हांगकांग से उसको ऐसी मिनी इंटरव्यू में बोर्डिंग एरिया में वापस करके उनको वापस भेज दिया. I made a video about this. तो काफी क्रॉस चेकिंग, क्रॉस वेरिफिकेशन होती है.
अब आप ये देखें कि जब दिल्ली से आप चलते हो तो दिल्ली वालों ने आपसे क्यों पूछा कि फादर का नेम क्या है, ये क्या नेम है, वलान के नेम मतलब क्या है इन सबका, वो जस्ट टू बी एश्योर्ड कि भाई ये सही बंदा है, उसका पासपोर्ट यही है, यही वीज़ा है, उसका पर्पस जैसे उससे मिला है, उसको पता है कि किस वीज़े पे हम जा रहे हैं वगैरह वगैरह। पर एनी वे कैनेडा आने का सपना आपका बहुत सालों का था और आपकी वाइफ भी यहाँ पर हैं, जब कनाडा में आप पहुंचे तो कैसा लगा आपको, मतलब कि जब एयरपोर्ट पे जब बाहर निकले आप इमिग्रेशन क्लियरेंस करके, जब आपने देखा वेलकम टू कनाडा, तो उस वक्त की फीलिंग क्या थी, कैसा, हाउ डू यू फील इन कमिंग टू, क्योंकि इंसान बहुत एक हम लोग की तृष्णा होती है कि ये काम हो जाए, ये काम हो जाए तो ऐसा होगा, आई मीन आफ्टर लॉन्ग वेट ऑफ एक्सपेक्टेशन ऑफ 2 years, हाउ डू यू फील कमिंग टू कनाडा, व्हाट इज योर फर्स्ट इंप्रेशन ऑफ कनाडा? ऑब्वियसली आई वाज वेरी हैप्पी कि 6 महीने बाद वाइफ को मिलने वाला हूँ, बट एट द सेम टाइम इट वॉज वेरी हार्ड व्हेन यू लीव सो मच, आई मीन यू आर सो मच अटैच्ड टू योर रूट्स बैक होम, सो सिमिलरली इट वाज यू नो मिक्स्ड फीलिंग, बट नोइंगली लाइक कैनेडा इज अ ब्यूटिफुल कंट्री एंड इट्स इन लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज, सो आई वाज हैप्पी कि हाँ आई गोना स्टार्ट फ्रॉम जीरो एंड मेक श्योर दैट दिस इज लाइक गोना बी सेकंड फेज ऑफ आवर लाइफ, सब कुछ अच्छा था और like as far as parking is concerned is same like Delhi the airport parking, because I haven't seen much of it yet, so the rules are much clearer because I was with my wife friend as well, so over the drive over the journey she told me, because she me ki that's how kaise yahan pe rules follow kiye jate, what are the levels you need to get, you know, the drive lesson and everything, so everything is well organized and people have respect for you, you know, you don't just cross, so that is few things which I noticed so far. वो दिल्ली वाला सिस्टम नहीं है कि जहां मर्जी जहां चले गए इधर क्रॉस कर दिया लाइन है कुछ कुछ नहीं, दिल्ली वाला सिस्टम नहीं है. We do have people over treat you with money status, you know, whether you're a driver, whether you're working in Tim Hortons or maybe you're working for a CEO company, they treat everyone equally, I believe. मजे की बात यह है कि सरब आपसे मेरी कई बार बात हुई है फरीदाबाद में, वहां का इंटरनेट कनेक्शन काफी स्ट्रांग था, अब यहां मेरे साथ आपकी वैंकूवर से बात हो रही है, यहां इंटरनेट कनेक्शन कितना वीक है जहां पर आप, यहां हो सकता है कि आपके एरिया में हो, यू आर इन सरी प्रॉपर और वैंकूवर कहां पर हो, किस एरिया में आप? आपकी आवाज आपकी आवाज इतनी क्लियर नहीं आ रही, मेरे को लग रहा है कि पता नहीं मैं थर्ड वर्ल्ड कंट्री में किसी से इंटरनेट पे बात कर रहा हूँ कि कहाँ पर, इससे अच्छा कनेक्शन तो रिलायंस जियो का है और एयरटेल का है. चलो और आपको यहाँ पर आके जैसे आप जहाँ आए हो आपके जो नेबरहुड में जहाँ लोग हैं, आप अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में हो या रेगुलर कोई हाउस में हो? It's a suite. It's a basically a suite, one BHK is kind of a suite where we are. And we got at a very decent price. It's $900, all inclusive. ये जो expression use करते हैं one BHK, two BHK, ये सब इंडिया में use करते हैं, यहाँ मैंने आज तक किसी सुना नहीं BHK क्या होता है. मेरे ख्याल है अगर आप किसी कैनेडियन को पूछे को BHK उनसे what is BHK, what is, are you trying to go to Bangkok, what is BHK or 3 BHK, so ये सब लैंग्वेज इंडिया में जरूर यूज करते हैं वो लोग, यहाँ पर किसी को मालूम नहीं है BHK. बहरहाल बड़ी खुशी हुई मेरे को आप यहाँ पर आए हो और आप यू नो आपकी नई जिंदगी शुरू हुई है, तो आपका तो अच्छा खासा जॉब भी है, आप यू हैड अ गुड जॉब इन दिल्ली एंड good establishment, good pretty much everything future there. What is your future plan now in Canada? I mean, like what I've seen in our life that we should always look for five, we should split our goals in 5 years plan. So the next 5 years is to get more skills and learn as much as possible in Canada. I can't think for long run, you know, it keep on changing. If you ask me 5 years back, the goals were different. The vision was completely different. So looking ahead for 5 years, I'm looking to have a happy marriage life here, yeah, and make a decent money. That's it. Nothing much complex or nothing. Very keeping simple. Well, I congratulate you on your success, and you have waited for a long time. And have you talked to your must have talked to your parents now? Or they you let them know that you are reached okay, and you know just start your first day in Vancouver. Start your first day in Surrey. Let's see what happens. Bahar jao.
हर कुछ देखो, कोई ग्रोसरी स्टोर, सब्जी वब्जी कैसे आज लेनी है आज, यू नो व्हाट, जस्ट रेगुलर रेगुलर स्टफ इन इन कनाडा एक्सपीरियंस लाइफ. एंड आई विश यू वेल टू यू एंड एंड टू योर वाइफ, एंड यू नो विल स्टे इन टच. विश यू एंड मैम अ वेरी belated happy marriage anniversary, sir. Sorry, I was in the flight last time. Thank you, sir. Thank you so much for everything, sir. पीछे लग रहा है आपकी कोई वाइफ बना रही है कोई सब्जी, कोई दाल और मसाले. She's making bread omelette. She's making bread. मेरे को पता है कि आप काफी टाइम से तैयारी कर रहे हो. आप खुद कुकिंग सीख के आए हो दिल्ली में कि आप? Lunch and dinner is my lookout, so breakfast is her. So we split things to make life easier for both of us. Yeah. ठीक है. Yeah. Thank you. Thank you very much. Thank you. Take care. Thank you. Take care. Bye.